नमस्कार, मैं हूँ अशोक व्यास और अपने नाम के अनुरूप मैं आपको शोक से परे ले जाने वाले एक ऐसे कार्यक्रम की तरफ लिए चल रहा हूँ, अरुणाचल आश्रम जमैका में, जहाँ उपस्थिति थी स्वामी प्रणव चैतन्य पुरी जी महाराज की, जो शिष्य हैं 1008 महामंडलेश्वर स्वामी विष्णुपुरी जी महाराज के। आपको जाना जाता है वेदांत के ज्ञाता के रूप में, और शास्त्रों के साथ परिचय के अलावा आप बोलचाल की भाषा में सरल ढंग से जब वेदांत के मर्म को स्पष्ट करते हैं तो सुनने वाले आनंद से आंदोलित होने के साथ साथ अपने भीतर एक विशेष संतोष की आभा भी देख पाते हैं। और कुछ ऐसा ही अनुभव साधकों को अरुणाचल आश्रम में स्वामी प्रणव चैतन्य पुरी जी के साथ हुए सत्संग में मिला, जिसका कुछ अंश अंग्रेजी भाषा में भी अनुवाद किया गया। पर कुल मिलाकर इस वातावरण की सौरभ आप तक पहुंचा रहे हैं हम हैरम्बा स्टूडियो एंड ठाकुर थॉट विद्यासागर ऑन दैट पॉइंट। नो, यू हैव टू एडमिट दैट डिफरेंट पीपल हैव डिफरेंट शक्ति। Right, so look at Vidyasagar. We came here to see you, not because you have two horns, because you have such a sattvic qualities. That's why we are Vidyakasagar. Vidyakasagar. So Thakur was trying to get to that point that the existence of Shakti, because sometimes there is a misconception about the Pita, that there is, we cannot accommodate avataras who are high in power, right? Who are not like us. We cannot accommodate avataras. But you yesterday talked about Gita and showing how devotion, without devotion, it's not even possible. So, so many days I was also under the impression that, oh, in Advaita you cannot have avatars, right? Because it's avatara is within Maya, name and form, with big power. But Brahma is not about that. So yesterday I felt that you are the one who can answer that. How would Advaita accommodate avatars? And afterwards we can ask about the Brahma Shakti on that part. आई थिंक स्वामी सर्वप्रियानंद जी हैव गिवन आंसर सम ऑफ हिज टॉक्स वेरी वेल। इन अद्वैत संप्रदाय we recognize three categories of existence: paramarthik, vyavaharik, pratibhasik, absolute reality, and vyavaharik practical reality, and appearance, dream, rajju sarpa, प्रतिभासिक सत्ता। इन पारमार्थिक देयर इज ओनली वन एग्जिस्टेंस। सो देयर इज नो जगत, नो जीव, नो ईश्वर, ओनली वन एग्जिस्टेंस। बट इन व्यवहारिक यू आस्क मी क्वेश्चन, I give you answer. So there are some kind of difference in unity. Vyavaharika is also not totally separate from Paramarthika. Paramarthika with some nama rupa we called it Vyavaharika. So there is an underlying unity, all of us, but
some differences also in peripheral, that nama rupa, body level. So in this level there is poor and rich, vidwan and murkha, and jiva and ishvara. And ishvara sarvajna and sarva samartha, same Brahman, controlling maya, he became ishvara, mayadhisha, ishvara who controlled maya, okay, and jiva who controlled by maya, mayadhina. So same maya play different role to jiva and ishvara. She serves ishvara and dominate jiva. So in vyavaharika level, jiva is alpajna alpashaktiman and ishvara is sarvajna sarvashaktiman. But who is alpajna and who is sarvajna? Same chaitanya atma. So when you leave your upadhi, that is antakarana or avidya, so you are pure consciousness, and same consciousness in ishvara also, so there is no difference, but in upadhi there are differences. And same is avatara also. Avatara is vyavaharika level. So if there is Ishwara and he want to come here, take a human form, what problem? Why Advaiti deny avatara? Kaccha Advaiti jo hai wo deny kar sakta hai, maine kal bhi kaha. Who don't understand Advaita, he have some problem. I try to. Are you satisfied? So counter question. Yes. Okay. Actually, I want to tell you, but miss. Very good. I have this. I went back home, and this morning also. I was a little afraid of asking that question because of my Shraddha to Thakur, right? So that I don't want to hear anything that my Shraddha goes down. But the way I am hearing these days is that there is a. Probably some limitation in the way Shankaracharya interpreted Advaita. There are some limitations that we won't be able to interpret gospel, some points of gospel, right? So, and it seems sometimes when you read gospel that Thakur is saying for householders who are in some kind of bhoga, real,
they should not say that I am Brahman, because saying that harms his progress. And there is definitely a possibility of misunderstanding Advaita. Yesterday, Maharaj, you were saying that ye nakli mein ko asli mein samajhkar pura zindagi guzar gayi. So that risk probably was Thakur talking about. So when I went back home, I was feeling this insecurity, as it like, should I ask it? Should Maharaj? I was thinking that, oh, maybe there is definitely some problem in Shankara Advaita, otherwise such a learned monks in our order thinks that if we read Gospel of Sri Ramakrishna carefully, then it's not possible to interpret everything through Shankaracharya the way he understood Advaita. But my question may be some limitations there, but you hear and listen a lot of the talks, so you already know the context. So ज्ञान विज्ञान का क्या हुआ वो जो पूछ रहे हैं तो ज्ञान सेज दैट ज्ञानीज दे वुड जस्ट नो दैट दे आर डिफरेंट फ्रॉम व्हाट इज बीइंग सीन जो दिखता है उससे वो डिफरेंट है पर ज्ञानी जो है वो देखते हैं कि ब्रह्म ही सब कुछ हुआ है तो यस्टरडे तो मुझे पता हुआ कि ये तो ठाकुर से मिल जाता है जो अपने The way you explain Advaita, it matches the way Thakur talks. But the way we hear sometimes that, no, Shankaracharya's Advaita doesn't have that place. Because from ultimate standpoint, the world doesn't exist. So people's suffering doesn't exist. So there is no point of relief or flood relief and all these things. And we saw last 1000 years, there was none. Those who became monks, they sort of stayed away from people's suffering. But Swamiji, Swami Vivekananda, and some monks attribute that to Thakur's idea of Vijnana, that he took Thakur's Vijnana that you should not stay indifferent from people's suffering and say, oh, it's just a result of Vijnana. So you should be a Vijnani and be a Bhakta and be engaged with the world instead of the way some Dasanami Sampradaya, some monks, they just remain aloof towards people's suffering. Probably my question became bigger, like as you say. I think we always pray Shankaracharya two shloka when we study Swadhyaya, start Swadhyaya classes, so we pray Shankaram Shankaracharyam Keshavam Vadarayanam Sutra Bhashyakritau Vande Bhagavantau Punapunaha. Shankaracharya ji Shankar hai, Mahadev, और वादरायण व्यास जो हैं वो केशव माने भगवान विष्णु का अवतार है. एक ने सूत्र की रचना की ब्रह्मसूत्र, एक भाष्यकार है. ये दोनों हमारे अत्यंत पूज्य हैं, इनको मैं बारंबार प्रणाम करता हूँ. और उसके बाद आता है कि ईश्वरो गुरुरात्मेति करके ये श्लोक आता है. तो शंकराचार्य के लिए एक प्रयार है, शायद आपने सुना हो, श्रुति स्मृति पुराणानाम आलयम. वो वर्ड क्या बोला आपने, करुणालयम, वो क्या चीज है? आगे और है, नमामि भगवत पादम शंकरम. व्हाट इट मीन्स बाय लोक शंकरा, लोगों का कल्याण करने वाला. शंकर मीन्स सम, माने कल्याणम, करोति इति शंकरः. तो आप क्या सोचते हैं, एक 8 साल का बच्चा घर से निकला केरल के उस गांव से, कालड़ी से, पैदल पूरा चला, आधा भारत पार किया, नर्मदा किनारे वो गुरु मिले और गुरु जी ने कहा कि सनातन धर्म का लोगों का बड़ा तकलीफ है इस समय,
और उन्होंने उनको 3 साल इंस्ट्रक्शन दिया, फिर काशी में गए, विश्वनाथ जी ने उनको आशीर्वाद दिया। और उस जमाने में आज से 1200 साल पहले 3 बार पैदल भारत की परिक्रमा की इस वेदांत को सबको समझाने के लिए, तो कितना भीगढ़ रहा होगा। तो इन लोगों के दुख से, सफरिंग से इंडिफरेंट थे, बल्कि अगर कॉन्ट्रास्ट देखो तो ठाकुर तो खाली दक्षिणेश्वर में सीमित थे, उन्होंने तो ट्रेवल नहीं किया। रमण महर्षि अरुणाचलम में जीवन भर बिताए। मैं नहीं कह रहा हूं कि उनमें कोई कमी है, माने लोकर शंकर या करुणा नहीं है, वहीं रह करके बहुत कुछ कर सकते हैं। तो इसलिए जरूरी है कि संतों को फ्लड रिलीफ और ये सब करने से ही उनके हार्ट जो है वो लोगों के दुख से द्रवित होता है, ऐसा मानेंगे? तो शंकर उस समय 1200 साल पहले पैदल भारत घुमा, 16 साल की उम्र में उन्होंने तो भाष्य लिख दिया, और बाकी जो 16 साल है माने 32 साल में तो चले गए, और जो इंस्टीट्यूशन खड़ा कर गए शंकर, अभी 1200 साल में वो सन्यासी प्रोड्यूस कर रहे हैं, और उनके संप्रदाय ने तोतापुरी को प्रोड्यूस किया जो रामकृष्ण परमहंस को अद्वैत ज्ञान दिया। तो अपने संप्रदाय का परिचय भूलना नहीं चाहिए। ठीक है, कोई तो सुनने मात्र से हो जाता है। परीक्षित को 7 दिन में ज्ञान हो गया, ठीक है, जनक को 1 सेंटेंस में ज्ञान हो गया, ठीक है। ठाकुर की महिमा हम खंडन नहीं कर रहे हैं, हम ये कहना चाह रहे हैं कि ठाकुर हमारे संप्रदाय के थे। मैं कई बार पूछता हूं लेकिन उत्तर ठीक से मिलता नहीं है कि गदाधर भट्टाचार्य रामकृष्ण बने कैसे, ये नाम कहां से आया? हाँ, गिवन बाय होम। तो ये सब आप लोग जो है अगर माने वो ट्रेडिशन से अगर कटना चाहोगे तो शंकर को छोटा करने का मतलब वही हुआ जिस संप्रदाय में आप दीक्षित हो और उसमें उनकी फिलोसॉफी ठीक से पढ़िए तो सही, क्या कमी है वो बताइए। फिलोसॉफी के लिए भी हम उसको कह सकते हैं, ठीक है ना। और स्वामी जी जब वाराणसी के पास थे ना, गाजीपुर ना बाबा, हाँ, गंगा किनारे एक डिस्ट्रिक्ट है गाजीपुर, पौहारी बाबा थे, पौहारी बाबा, और इतने ज्यादा प्रभावित हो गए कि उनसे दीक्षा लेने के लिए तैयार हो गए थे। और कई दिन जाना है और ठाकुर आकर के बड़े विषन्ना बोले तू मुझे छोड़ देगा, ऐसा विजन होता है, मैंने उनको ऐसा फीलिंग हुआ। तो दीक्षा नहीं ले पाए लेकिन बहुत प्रभावित थे। बाद में यूएसए में उनके ऊपर लेक्चर भी है, उनके मैंने कुछ महापुरुषों के ऊपर जो उनका लेक्चर था उसमें पौहारी बाबा के बारे में भी उन्होंने बताया, ठीक है ना। तो उन्होंने पूछा कि आप जैसे महापुरुष एकांत में बैठे हैं, हम गए थे पौहारी बाबा के आश्रम में, कभी संभव हो तो जाना। उन्होंने वो क्या करते थे, फूलों से स्याही बनाते थे, खुद इंक बनाते थे, हाँ, और उसमें से ना शास्त्रों का वो मैनुस्क्रिप्ट बनाते थे खुद अपने हाथ से, और क्या आर्ट है भाई लेकिन कौन देखेगा, जो जाएगा वही देख पाएगा। तो उन्होंने पूछा स्वामी जी ने कि आप जैसे महापुरुष अगर ये छुप करके गुफा में बैठे हैं, एकांत में बैठे हैं, लोगों का कल्याण कैसे होगा? लोगों के कल्याण के लिए आपको सामने आना चाहिए। तो पौहारी बाबा मुस्कुराया, कहा कि तू समझता है कि केवल भाषण देने से कल्याण होता है, आप पढ़िएगा, विवेकानंद जी की रचना में ही है वो। यहां बैठ करके महापुरुष जो तप करते हैं, समाधि और परमात्मा के अनुभव करते हैं, उसका वाइब्रेशन जो है पूरी दुनिया को प्रभावित करता है। उन्होंने बोला तुम 10 को दोगे, मैं बैठे बैठे 1000 को दूंगा।
तो ये चीज जो है इसको सब लोग नहीं समझ पाएंगे निश्चित रूप से, कि कोई एकांत में गुफा में परमात्मा का ध्यान करे उससे मेरा क्या कल्याण होगा, ठीक है ना। तो हमने देखा हमारे संप्रदाय में दोनों प्रकार के आचार्य हुए, जो एकांत में रह करके तप किया और एक दो शिष्य को बताया, और दूसरा जो है वो पूरे दुनिया को फैला रहे हैं। तो दोनों को हम नमन करते हैं। जिसको जिसका नेचर जो सूट करे ना वो ठीक है, इसको बोलते स्वधर्मा। हाँ, तो इसलिए स्वधर्म के अनुसार जो है वो चलना चाहिए, ठीक है। हाँ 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 यस हाँ जी हाँ जी question everybody heard, right? He asked in English, so he was asking that, I mean, the crux of the question was, when we are talking about monastic or renunciate members or monks, we see that traditionally they haven't gone outside of their domain of knowledge, studying and meditation. They haven't actually many times gone out in the streets and done flood relief work or relief work or feeding the poor, the actual job of doing these things. We've seen that traditionally the monks have not done this, or they have shied away from these kind of activities. So how do you, how does this reconcile with the idea that compassion is supposed to be something which is an integral part of spirituality? So Swamiji, aapne bahut sare bol diya, I'll just break it down. So perfect and holistic, and you know what I'll say is probably not even 10%, but so he first asked him that you're posing a question on behalf of what somebody tells after observing Swami Vivekananda. Whose disciple was he? He was a disciple of Sri Ramakrishna, right? And Sri Ramakrishna got his name how? I mean, he was born as Gadadhar Bhattacharya, right? So basically his name became from Gadadhar Chattopadhyay to Ramakrishna Puri. Yeah. Puri being the last suffix of a Dashanami Sampradaya, which is started by Shankara. So his question was about Shankara. Does Shankara deserve some criticism? That was his main question. Does Adi Shankara deserve some criticism for being too narrow in his approach of what is highest spirituality? Does it include going out in the streets and going doing things for others or not? That was the crux of this question. So Maharaj said that, do you really believe that the benchmark of compassion is only if someone was to go into the street and feed those hungry people? Or are there different ways of looking at compassion? There can be people who deliver humans from the misery of being trapped in a mind, trapped in their own mind, which is what a lot of great meditators and great monks can do. They can relieve you of the suffering of your mind, which is not the same as going out in the streets and you'll be feeling, but it is as much or perhaps even greater in many ways. So it would be a for example of Ramana Maharshi, Ramakrishna Paramahansa, yeah, and Pau Haribaba. So, and speaking about Shankaracharya in particular, please note that an 8 or 10 year old boy made the effort of traveling across such a large country like India just so he could give this knowledge to people and establish places for them to get this self-illuminating knowledge. So Maharaj's question is, if one did not have compassion in his heart, would he ever do this? Who would take this kind of a huge task? So certainly it's an indication that he was very compassionate. That's why he traveled the whole country, taking so many risks and perils. So that one should not make the mistake of thinking that that is not an act of compassion. That too is an act of compassion. But at the same time, he points out that there are different ways by which different saints have shown their compassion or chosen the mode or method. For instance, Ramana Maharshi, Pau Hari Baba, and Sri Ramakrishna, they chose to remain local.
they weren't people who went too much outside of their circle of influence. They chose to remain local, but they influenced great number of people without even going. But simply data by different contrast, Adi Shankara actually went on his foot the entire country. So what are we even talking about? I mean, can a person without compassion ever do this? So Shankara's entire life shows that it was rooted in compassion. So the narrow-minded definition of compassion is not accurate. Or in our sampradaya, many acharyas who pay their respect to Adi Shankara. The core personality of Shankara, what is the core personality? You read that Bhamatikara. नत्वा विशुद्ध विज्ञानम शंकरम करुणाकरम. वो उनको ऐसा हम लोग देखते हैं कि उनका हाफ पार्ट विशुद्ध विज्ञान एंड हाफ करुणा. हाँ, एक विशुद्ध विज्ञानम शंकरम करुणाकरम. क्योंकि विशुद्ध विज्ञान हो सकते हैं लेकिन वो पीपल के लिए इंडिफरेंट अगर रह जाते, लेकिन उन्होंने ये लिखा, खुद प्रचार किया पूरे भारत घूम घूम करके, पूरे भारत को ऑर्गेनाइज्ड किया, मंदिर बनवाए, बद्रीनाथ में मूर्ति स्थापित किया. किसके लिए किया? लोगों के लिए किया ना, लोगों के भला के लिए किया. एक और चीज जो है इसका दूसरा एस्पेक्ट देखो, ये हमारे गुरुजी जो है इस बात को बहुत बोलते थे, मेरे जो अपने गुरुजी विष्णुपुरी जी महाराज, देखो किसी सन्यासी संगठन या स्पिरिचुअल ऑर्गेनाइजेशन से सोसाइटी क्या एक्सपेक्ट करता है? हॉस्पिटल बनवाए, कॉलेज चलवाए, ये दूसरे लोग भी कर सकता है ना. इट्स ड्यूटी ऑफ गवर्नमेंट. Society himself can community make efforts, but एक sannyasi के पास, एक spiritual guru के पास जब आता है व्यक्ति, आप लोग हमारे पास क्यों आए हो? किसी treatment के लिए तो नहीं आए हो, या school college की विद्या के लिए नहीं आए हो. तो हमें जो देना चाहिए, जिसके लिए हम, जिसको पाने के लिए हम साधु बने हैं, और उसी को हमको देना चाहिए. तो गुरुजी कहते थे कि ये अगर माने, ऐसे उन्होंने एक लेटर लिखा था हमारे साधन पथ, मैंने ओपन लेटर लिखा था कि ये अगर आप नहीं भी करेंगे, स्कूल आप नहीं खोलेंगे, तो सरकार करेगी, सोसाइटी करेगी अपना प्रयोजन, हॉस्पिटल भी खोल लेगी. लेकिन ये स्पिरिचुअल नॉलेज जो है या स्पिरिचुअलिटी सरकार नहीं दे सकती, है ही नहीं ना, तो ये केवल आप ही दे सकते हैं. तो इसलिए आपको इसको देने में ज्यादा हाँ महत्व देना चाहिए. और असल में आपको ऐसे गुरु सोसाइटी के लिए देना चाहिए जिनके चरणों में बैठ करके लोगों को शांति मिले और ज्ञान मिले. वो प्रोड्यूस करिए. कितना हॉस्पिटल खोल दिए, कितने कॉलेज चला रहे हैं, वो एक बहुत बाहरी चीज है, ये आपकी असली ड्यूटी नहीं है. हाँ, वो हो सकता है, उसको चलाइए, उसमें कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन आपकी स्पेशल जो ड्यूटी है, स्वधर्म भगवान ने कहा, वो क्या है, ये भी ध्यान में रखना चाहिए. स्वामी जी ने तो वहां इसलिए शुरू किया इंडिया में, कि उस समय भारत परतंत्र था, सोसाइटी की यह हालत नहीं थी कि वो कुछ कर सके. हाँ, ठीक. तो स्वामी जी की पुस्तक है, उसमें स्वधर्म आपकी अनन्यता, मैं इसमें इसका जो अंश आपने कहा वो पढ़ रहा हूँ. हाँ. क्या आपको पता है कि इस विश्व में आपकी एक खास भूमिका है? किसी विशिष्ट कर्म को करने के लिए जन्म मिला है, वो आपका अपना काम है. आपकी
अंतर प्रकृति और विश्व प्रकृति दोनों आपसे उसकी मांग निरंतर कर रही है। थोड़ा स्टॉप करो, ये सेंटेंस समझ में आया? आपकी जो इनर नेचर है और द होल कॉस्मस बोथ डिमांड्स फ्रॉम यू टू डू दिस ड्यूटी, दैट इज योर स्वधर्म। ओके, आपकी सृजनशीलता, आपकी प्रतिभा का वो अपना क्षेत्र है, क्या आपने उस कर्म को पहचान लिया है? जीवन के विशिष्ट उद्देश्य को आविष्कार कर लिया है? कहीं आप अपना काम छोड़कर दूसरे कामों में तो नहीं लगे हैं? यदि ऐसा है तब तो जीवन आपके लिए भार बन जाएगा। सब प्रकार की भौतिक सफलता के बावजूद जीवन नीरस और व्यर्थ मालूम पड़ेगा। गहरा असंतोष, निराशा और विषाद जीवन में छाया रहेगा। कहीं आपका जीवन ऐसा तो नहीं? तब तो आप जरूर अपना काम नहीं कर रहे हैं। आपने जो कर्म क्षेत्र चुना वो गलत है। आगे जारी। शास्त्र में इसे स्वधर्म कहा गया है। गीता में भगवान श्री कृष्ण ने इसे स्वकर्म, सहज कर्म, स्वभावज कर्म, स्वभाव नियत कर्म आदि शब्दों से कहा। व्यावहारिक जीवन की सार्थकता के साथ ही आध्यात्मिक प्रगति के लिए भी इसका बड़ा महत्व है। गीता में कहा गया है, स्वधर्म में मर जाना ही अच्छा है, परधर्म भयंकर होता है। सुसंपादित परधर्म से अंगहीन होने पर भी स्वधर्म श्रेष्ठ है। अपने अपने कर्म में लगे, गीता के श्लोकों के माने अनुवाद हम डाल रहे हैं। हाँ। अपने अपने कर्म में लगे हुए मनुष्य सिद्धि को प्राप्त करते हैं। स्वधर्म का पालन इहलोक परलोक दोनों के लिए हितकर है। स्वधर्म के द्वारा ईश्वर की अर्चना करने से अंतःकरण शुद्ध हो जाता है। शुद्ध अंतःकरण में ईश्वर प्रकट होते हैं। इस प्रकार धर्म जीवन में भी स्वधर्म का स्थान अत्यंत महत्वपूर्ण है। धर्म जीवन में भी माने धार्मिक जीवन में भी स्वधर्म बहुत इंपॉर्टेंट है। धर्म जीवन में भी लेकिन अभी स्वधर्म कैसे पहचाने वो पार्ट है ना। स्वधर्म की पहचान क्या है? जिस कर्म को करने से आपको आंतरिक शांति संतोष मिलता है, स्वाभाविक उत्साह आनंद मिलता है, वो स्वधर्म है। मेरे ख्याल से थोड़ा ट्रांसलेट करना पड़ेगा आपको, थोड़ी देर रुक जाए। इंडिकेशंस ऑफ व्हाट माइट बी योर स्वधर्म इज इट सैटिस्फाइड बेसिक आइडिया। व्हाट इज द फर्स्ट वन? इट सेज यू गेट इनर पीस व्हाइल डूइंग इट। एक बार फिर पढ़िए लास्ट वन। स्वधर्म का पहचान क्या है? जिस कर्म को करने से आपको आंतरिक शांति संतोष मिलता है, स्वाभाविक उत्साह आनंद मिलता है, वो स्वधर्म है। A natural enthusiasm towards doing it. If you feel that, if you feel inner peace, and if you feel some sort of a continuous joy, that should tell you that you are on the right path for swadharma. It's not necessarily like I would like to tell it in this way. Like, बिल्कुल यही बात है। देखो आगे। हाँ, मनु महाराज कहते हैं, यत कर्म कुर्वत्तोष्यस्यात् पारितोषोन्तरात्मनः तत् प्रयत्नेन कुर्वीत विपरीतं तु वर्जयेत्। जिस कर्म को करते हुए अंतरात्मा को संतोष मिलता है वो प्रयत्न पूर्वक करो, परंतु जिसको करने से आत्मा दुखी हो जाए उसका प्रयत्न पूर्वक वर्जन करें। आत्म संतोष की बात हो रही है, अहम तुष्टि या इंद्रिय सुख की बात नहीं हो रही है। कई बार हम स्वार्थ के लिए, धन पद प्रतिष्ठा के लिए, इंद्रिय सुख के लिए काम करते हैं, पर भीतर से हमारी आत्मा दुखी होती रहती है। वो मजबूरी है, वो स्वधर्म नहीं है। उस परिस्थिति में हमारी प्रीति कर्म से नहीं, उसके फल से होती है। धन चाहिए इसलिए पढ़ा रहे हैं, यदि धन पर्याप्त हो तो पढ़ाना छोड़ देंगे। इसका अर्थ है पढ़ाना आपकी मजबूरी है, परधर्म है, स्वधर्म नहीं है। परधर्म में विवशता होती है, स्वधर्म में स्वाभाविक प्रेम होता है।
केवल फल के लिए उससे प्रेम करते हैं ऐसा नहीं, उस कर्म से ही हमारा विशिष्ट लगाव होता है। स्वकर्म को करने की प्रेरणा भीतर से आती है, ये केवल बाहरी दबाव के कारण करते हैं ऐसा नहीं। धन मिले यश मिले इसलिए ये कर्म करना है, ये बाहरी दबाव है। आजकल जो हम कैरियर का चयन करते हैं वो बाहरी दबाव से करते हैं, महत्वाकांक्षा के वशीभूत होकर करते हैं, सामाजिक दबाव, माता पिता की इच्छा आदि कारणों से करते हैं। काम चुनने के लिए बाजार को महत्व दिया जा रहा है, जिसका बाजार मूल्य है, जिससे धन सम्मान आदि मिल सकता है, वो हम करना चाहते हैं। एक जमाने में लोग डॉक्टर इंजीनियर बन रहे थे, अब मैनेजमेंट आईटी कंप्यूटर की ओर जा रहे हैं। आप प्लान करते हैं कि इन कामों से पैसा मिल जाए फिर अवसर, जीवन में सुखी होंगे, अर्थात कर्मों से प्रेम नहीं है, कर्म को छोड़ने का प्लान कर रहे हैं। कंटिन्यू। अर्थात कर्मों से प्रेम नहीं है, कर्म को छोड़ने का प्लान कर रहे हैं। स्वकर्म तो अंतः प्रेरणा से होता है, उसको करने का उत्साह भीतर से आता है, कोई कारण नहीं, पर कर्म करने में आनंद आता है। इसके अतिरिक्त उस क्षेत्र में प्रतिभा खिल उठती है, नई नई स्फूर्णाएं होती रहती हैं। मुझे अगरतला में एक बढ़ई मिला था, बढ़ई मींस कारपेंटर, युवा था। उसकी मां ने शिकायत की कि सरकारी नौकरी छोड़ दिया। मैंने पूछा क्यों छोड़ा, वहां तो सुरक्षा थी। वो बोला मेरा मन नहीं लगता था, जब मैं टेबल कुर्सी आदि बनाता हूं तो मालूम पड़ता है कि मैंने कुछ किया है, बड़ी खुशी होती है, उस तनख्वाह से ज्यादा भी कमा रहा हूं, आत्मसंतोष भी है। उसने हिम्मत की, परधर्म को छोड़कर स्वधर्म को अपनाया, उसका जीवन आनंदमय बन गया। ऐसा क्यों होता है, जब हम स्वधर्म का पालन करते हैं तो हमारे भीतर जो बीज है उसको खिलने का मौका मिलता है, पर धर्म को अपनाते हैं तो उस बीज को, अंतर्निहित योग्यता को दबाते हैं, सप्रेस करते हैं। भीतर से प्रस्फुटित होने की चाह है, उसको आप दबा रहे हैं, इससे जीवन दुखमय बन जाता है। आप अपनी अंतः सत्ता से लड़ रहे हैं तो सुखी कैसे बनेंगे, भीतर से प्रेरणा आ रही है, अर्थात ईश्वरीय प्रेरणा है, आप उसके खिलाफ जाने की कोशिश कर रहे हो, ऐसा करके सुखी कैसे हुआ जा सकता है। सुखी होने का सूत्र है, पता लगाइए किस कर्म से आपका सच्चा प्रेम है, फिर पूरी ताकत से उस कर्म को करने में लग जाए, वो करने पर भगवान भी खुश हो जाएंगे। उसको करने से आप उनकी इच्छा का अनुवर्तन करते हैं, उसका निमित्त बने, उसका यंत्र बने, उसके हाथ की बांसुरी बने, जैसे वो बजाना चाहे हम वैसे बजें, यही सुखी होने का उपाय है। हमारे जो वर्ण भेद है हमारे सोसाइटी का, हाँ, वर्ण और आश्रम का, तो वर्ण के लिए कास्ट शब्द हम अप्रोप्रिएट नहीं मानते हैं। वर्ण वर्ण जो है ना वो एक यूनिक चीज है, वो यूनिक चीज है है ना, बहुत गड़बड़ होता है ना, क्योंकि इनके पास दूसरा कॉन्सेप्ट नहीं है वर्ण का, इसलिए वो कास्ट जानते हैं तो उसको कास्ट समझने लगते हैं। तो गीता जी में भगवान ने बताया कि ह्यूमन नेचर जो है ना वो फोर टाइप्स ऑफ नेचर, ये असल में ह्यूमन नेचर की ये कैटेगरीज है, ठीक है ना। तो ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र, ब्राह्मण जो है वो मूलतः जो जिससे ज्ञान से बहुत प्यार है, उसको पढ़ना, किसी प्रॉब्लम का उत्तर ढूंढना, रिसर्च करना है ना, और उसका स्प्रेड करना, ये उसको नेचुरली बहुत अच्छा लगता है, टेंडेंसी है। और जो खास करके अतीन्द्रिय जो सत्य है, जो माने ऐसे इंद्रियों से उपलब्ध नहीं होता, ये जो है इसको बोलते हैं ज्ञानम विज्ञानम आस्तिक्यम। आस्तिक्य माने परमात्मा, और जो माने बियॉन्ड आवर सेंसरी परसेप्शन जो ट्रूथ है उसको रेवल करने में उनको
इंटरेस्ट है, तो ऐसा नेचर लेकर के कुछ लोग आते हैं। ये बाद में ऐसा मान लिया गया कि वो माता पिता ब्राह्मण है तो उसके बच्चा भी ब्राह्मण होगा, उसका बच्चा भी, ये नहीं है। माने गीता जी का कॉन्सेप्ट ये नहीं है, हमारे जो ओरिजिनल कॉन्सेप्ट वो ऐसा नहीं है। हाँ, उसमें भगवान ने बताया कि गुण के अनुसार गुण कर्म विभागश, ये जो चार वर्ण हैं वो गुण और कर्म के अनुसार उसका विभाग किया गया। इन गुणों को रहने से ये ब्राह्मण है और उनके लिए ये कर्म है। अब जैसे गीता जी के अनुसार शम, शम माने शांति, नहीं शम, शमा शांति, वो शांत स्वभाव का होगा। दम, वो नेचुरली उसके इंद्रिय संयम डिसिप्लिन लाइफ वो नेचुरली जीता है। शमा दमस तपह, वो ज्ञान के लिए कितना भी तकलीफ हो उठाने के लिए तैयार होगा, है ना, तप तप करता है वो। और क्षमा दमस तप शौचम, एक पवित्रता, और नहीं शौचम क्षमा दमस तप शौचम क्षांतिर, क्षमा गुण है उसमें। किसी ने कुछ कर दिया तो बहुत ज्यादा उससे वो क्षमा कर देता है, ठीक है, पीपल है। आर्जमम बड़ी सरल होते हैं, है ना। और ज्ञान और विज्ञान, किसी चीज को पढ़ना और उसको रियलाइज करना, है ना, नई नई बातें पढ़ना और उसको रियलाइज करना, ज्ञानम विज्ञानम माने अनुभव करना। और आस्तिक्य, जो ईश्वर हैं, परलोक है, आत्मा है, इन सब में उनके नेचुरल अस्थि भाव माने ऐसा है, जितना हम आंखों से देखते उतना ही सब कुछ नहीं है। जो सच्चाई है वो बहुत सारा ऐसा है कि हमारे इंद्रिय परसेप्शन से परे हैं, बल्कि असल में तो यही पता लगता है कि जो इंद्रियों से देखते हैं वो कोई भी सच्चा है ही नहीं है। जगत मिथ्या की बात अभी आएगी फिर, है ना। तो ऐसा जो जन्म से जो ऐसे नेचर लेकर के आता है, कल्टिवेट नहीं करता वो, कल्टिवेट करे तो और बढ़िया होता है, लेकिन उसको एक ऐसे जैसे आजकल बोलते ना आईक्यू सब लेकर के आता है ना, तो ये आईक्यू की बात नहीं है, वो ऐसा नेचर लेकर के आता है जो नॉलेज ओरिएंटेड होता है। ये सारे जो चीजें ज्ञान प्रधान व्यक्ति, और क्षत्रिय जो है वो स्वभाव वो नेचुरल एडमिनिस्ट्रेटर है, वो डिजर्डर को या उसको सहन नहीं करता है, सबको ठीक रखना एक नेचुरल लीडरशिप उसमें होती है ना। तो उसके लिए शूरता शौर्यम तेजहा, मैंने थोड़ा दबाना भी पड़ेगा ना, नहीं तो लोग सुनते नहीं ना। शौर्य होना चाहिए, तेज होना चाहिए, और इस प्रकार की दक्षता होनी चाहिए, कौन सा काम कैसे बढ़िया हो जाएगा, कैसे मैनेज किया जाएगा, वो ठीक समझ में आ जाता है उनको, और उसमें उनको रस भी है। असली बात ये है ना, रस की बात है भीतर की, तो वो क्षत्रिय स्वभाव का है। और जो कृषि है, गोरक्षा है, वाणिज्य माने व्यापार है, बिजनेस है, इसको अच्छा मैनेज कर सकता है, कैसे बढ़िया पैसा कमाया जाए, उसका वो नेचुरल माने उसकी जो है टैलेंट है वो उसको दिखता है। है ना। और बल्कि समाज का बहुत जरूरत है इसकी, है ना, रिसोर्सेस कैसे बनाया जाए, कैसे आए, तो ये वश्य है तीसरा। और चौथा जो है, इनमें ये कोई भी डोमिनेंट फीचर नहीं है उनके नेचर में, लेकिन इन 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 क्षेत्रों में कहीं भी उसको लगा वो उसको करता रहता है। बात समझ में आई। परिचर्या, जैसे मान लो कि एक यूनिवर्सिटी है, तो उस यूनिवर्सिटी में पढ़ाने वाले रिसर्च करने वाले कितने होते हैं, छोटा, उनमें एडमिनिस्ट्रेटर भी चाहिए, उनका फाइनेंस देखने के लिए भी एक अलग वो होना चाहिए लोग,
ठीक है ना। लेकिन उसमें तो साफ सफाई करना, क्लार्कल जब ये सब भी करने वाले लोग चाहिए कि नहीं। तो ऐसा चार प्रकार के, चार टाइप के ह्यूमन नेचर हमारे शास्त्रकारों ने देखा और कहा कि इस नेचर के अनुसार उनको काम देना, उस फील्ड में उनको काम मिल जाए। ये था मूल कॉन्सेप्ट। क्यों? उससे उसकी चूंकि नेचुरल एबिलिटी लेकर वो आया है तो काम भी बेटर करेगा, वो खुद भी बहुत सेटिस्फाइड होगा, समाज को भी सबसे ज्यादा लाभ मिलेगा। अब जो नेचुरल टीचर है उसको अगर आप टीचिंग देते हो तो बड़े प्रेम से करेगा और स्टूडेंट ज्यादा लाभ मिलेगा ना उसको, ऐसा। तो ये था असल में सधर्म को पहचानने के लिए ना ये चार कैटेगराइज करके समझाया गया था कि ये माने एक जनरल कैटेगरी है कि तुम इसमें फिट होते हो, किस फील्ड में तुम फिट होते हो। अब उसमें से कौन कितना करना, कौन सा करना, उसमें भी बहुत सारे चॉइसेस होते हैं, वो आप कर सकते हैं, लेकिन एक ब्रॉड वो ले आते हैं फ्रेमवर्क में, इसमें तुम फिट ज्यादा हो, ये भी इसमें है स्वधर्म में। वो नेचुरल एबिलिटी जो हम जन्म से ले आते हैं, जन्म से ले आते हैं, हाँ, ये कल्टीवेट नहीं करते हैं। हाँ, लेकिन चार बच्चे हैं, हाँ, माता पिता के, तो हाँ, जरूरी नहीं कि चारों में वही आते हैं। हाँ, वो तो नहीं, हाँ, है तो हाँ, वो बोल रहे तो ठीक है, हम भी वो नहीं मानते कि लिनेज से ही होगा, लेकिन हम ये मानते हैं कि माने एक ऐसा भी इंटरप्रिटेशन है जो किसी काम में करते करते उसमें मास्टरी हो जाए तो वो उसका वर्ण हो जाता है, माने कर्म करते करते वर्ण इवॉल्व हो जाता है, वो नहीं, वो गीता जी के अनुसार वो नहीं है। वर्ण जो है वो आप उसी ढंग से वो नेचर लेकर के आते तो नेचर चेंज नहीं हो सकती, या वेरी रेयर है, एक आध ऐसा एग्जांपल मिलेगा जहाँ नेचर को चेंज किया गया है, वो बड़ी स्पेशल चीज है। सो देन इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द इंडिविजुअल टू फाइंड आउट व्हाट इज नेचुरल टेंडेंसी। नाउ दैट इज वेरी डिफिकल्ट बिकॉज द सोसाइटी गिव्स यू द काइंड ऑफ एनवायरमेंट वेयर यू आर प्रेशराइज्ड टू थिंक इन सर्टेन वे। सो वेरी फ्यू पीपल गेट टू दैट ओरिजिनल स्पेस वेयर दे वुड नो व्हाट इज द नेचुरल टेंडेंसी। सो very depressed in our society because for that, yeah, please. My question was like, as we cultivate it, but if we have to, you know, bring it from our birth, so what is the root? If we trace back, what is the background story of this getting this shadharma? There has to be a background mystery as we are born, getting born with this thing. So that means somewhere in our previous level, there's some story going behind this where we cultivate this so that we are getting this, like, in our birth. Like, is this like that? So our previous life, we grow certain qualities, small, and the culmination of all these things give our nature. In Bhagavad Gita, 18th chapter, Sri Krishna said, ब्राह्मण क्षत्रिय विषम, ये श्लोक जो है ना, गीता जी है, इज यार भगवत गीता, ब्राह्मण क्षत्रिय विषम शूद्राणां च परंतप कर्माणि प्रविभक्तानि स्वभाव प्रभवेर गुणैः।